वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कि बच्चों में कफ एंड कोल्ड को हम घर पे ही कैसे ट्रीट कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। फर्स्ट बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड पर है तो आपको वो कंटिन्यू करना है। सेकेंड इज कि बच्चे को बॉयल किया हुआ गुनगुना पानी ही आपको यूज़ करना है इन द ड्यूरेशन ऑफ कफ एंड कोल्ड। नाउ स्टीम। तो स्टीम आप दो मेथड से बच्चों को दे सकते हैं। फर्स्ट इज कि जो स्टीमर होता है आप उसका यूज़ कीजिए, बट अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है, स्टीमर से स्टीम नहीं ले सकता है, देन उस कंडीशन में आप वॉशरूम में जो गीज़र का टैप होता है उसको ऑन कीजिए जिससे कि गर्म पानी आ रहा हो। तो डोर को क्लोज कर दीजिए, तो जितना भी गर्म पानी का स्टीम है वो पूरे वॉशरूम में भर जाएगा। उसमें आप अपने बच्चे को अपने साथ लेके जाइए। इससे उस बेबी की पूरी बॉडी में स्टीम रहेगी, साथ में वो जो इनहेल करेगा उसमें भी स्टीम उसके अंदर जाएगी और उसको रिलीफ मिलेगा और उसको स्टीम लेने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। नेक्स्ट इज बाम। तो फ्रेंड्स, आजकल बेबी बाम आता है, तो उस बाम को आपको बेबी के फोरहेड, नोज, नेक, चेस्ट, बैक, पाम एंड पैरों के फिट में अच्छे से अप्लाई करके उसको पूरा कवर करके बेबी को सुलाना है। नेक्स्ट इज नेजो क्लियर। तो ये नेजो क्लियर ड्रॉप्स है, इसमें कुछ भी नहीं है, सिंपल ये सलाइन वाटर होती है। होता ये है कि जो कंजेशन होता है नोज़ के पाथवे में उसको ये क्लियर करता है। इसको यूज़ करना बहुत सिंपल है। सिंपल 2 ड्रॉप्स आपको बेबी के ईच नोस्ट्रिल में यूज़ करना है। नेक्स्ट इज मसाज। तो फ्रेंड्स, इस ड्यूरेशन में आपको बेबी को मस्टर्ड ऑयल से ही मसाज करनी है, बट इस मस्टर्ड ऑयल में आपको हींग, अजवाइन एंड लहसुन को पकाना है। उसके बाद ही इस ऑयल को आपको यूज़ करना है। इस जायफल। तो फ्रेंड्स, जायफल बेबी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। ये बच्चों में लूज मोशन को भी क्योर करती है, कफ कोल्ड में भी यूज़फुल होती है, स्किन के लिए अच्छी होती है, ब्रेन के लिए अच्छी होती है। इवन बच्चों को होल विंटर जायफल हमें देना ही चाहिए। मैं अपने बच्चे के लिए ड्राई फ्रूट्स पाउडर बनाती हूँ, उसको बनाने के टाइम पे ही जायफल उसमें ऐड कर देती हूँ, स्पेशली इन विंटर सीजन। अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा कंजेशन हो रहा है तो उस कंडीशन में आप बच्चे के सर को थोड़ा सा अपवर्ड करके सुलाइए, मीन्स उसके सर के नीचे आप पिलो यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड इज कि बच्चे को साइड स्लीपिंग कराइए, इससे बच्चे को थोड़े हद तक रिलीफ मिलता है। नेक्स्ट, आप बच्चे को अजवाइन, छुआरा, जायफल, केसर एंड हल्दी इन सबको मिला के उसका पेस्ट बना के बेबी को हनी के साथ, मिल्क के साथ या किसी भी फॉर्म में आप बेबी को दे सकते हैं। ये डोज भी मॉर्निंग एंड इवनिंग आपको बेबी को देना है। फ्रेंड्स, 1 साल तक के बच्चों में कफ कोल्ड कई बार होता है, बट ये कफ कोल्ड हमारे बच्चे के लिए यूज़फुल भी होता है ना। हाउ? तो जब भी बच्चे को कफ कोल्ड होगा, फीवर आएगा, तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनती हैं और यही एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी में इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर देती है। इसीलिए कभी भी कि बच्चे को जस्ट कफ कोल्ड हुआ और इमीडिएटली आपने एंटीबायोटिक शुरू कर दी है, तो वैसा नहीं करना है। आप कुछ दिन वेट कीजिए, होम रेमेडीज ट्राई कीजिए। उसके बाद भी अगर आपका क्योर नहीं हो रहा है, फर्दर प्रॉब्लम बढ़ रही है, उस कंडीशन में आप डॉक्टर से विजिट कीजिए और डॉक्टर आपका जो भी एडवाइस करता है उसको आप फॉलो कीजिए। सो आई होप फ्रेंड्स कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ये सारी होम रेमेडीज़ हैं जो ईजिली आप बेबी पे ट्राई कर सकते हैं और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और अगर आप ये ट्राई करते हैं, आपको रिजल्ट मिलता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट जरूर करेंगे। थैंक्स फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। नमस्ते।